हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो हम बनाएंगे हल्दी का चाय। तो 1 गिलास ली हूँ, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी नींबू ली हूँ। इस सब को सामग्री को मिला करके हम बॉईल कर लेंगे। नींबू को नहीं डालना है, अभी इतना डाल के हमको बॉईल कर लेना है अच्छी तरह से। ये दोस्तों हल्दी का चाय बन रहा है, अच्छी तरह से बॉईल हो गया है ना। अब हम इसको छन्नी से छान लेंगे। इसमें नींबू डाल लेंगे छानने के बाद। इसका प्रयोग हम गले का खराश, सर्दी जुखाम, बदन दर्द में करते हैं। देखिए इसका कलर कितना अच्छा हो गया है। इसका कलर बहुत अच्छा हुआ है। ये दवा बन के रेडी हो गया है। सर्दी जुखाम, बदन दर्द में बहुत तुरंत राहत मिलता है। गले में खराश, ये घर की सामग्री से बनता है दोस्तों। दुकान न जाना है न कहीं पे। हम इसको घर के सामग्री से बना सकते हैं। बहुत आसान तरीके से बनता है।